अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज हम जा रहे हैं शंघाई। तो शंघाई का हमारा ट्रैवल है। तो आज हमारा पूरा ग्रुप जा रहा है। तो मैं आज आपको मिलाता हूँ अपने पूरे ग्रुप से और इंशाल्लाह हम शंघाई की पूरी सैर करवाएंगे आपको जितना जहाँ तक घूम सके। और कुछ एग्जीबिशन में भी जाना है हमने, वहाँ एग्जीबिशन में भी जाएंगे। तो अभी हम जा रहे हैं अपने रूम से और अभी हम अपने सवातिका फ्रेंड से भी मिलेंगे। सवातिका फ्रेंड का मीन थाईलैंड का दोस्त है, मेरा बहुत अच्छा दोस्त था थाईलैंड वाला। तो और उसके साथ मेरे 4 चाइनीज़ फ्रेंड्स हैं, तो वो भी हम सब मिलेंगे और हम इंशाल्लाह एक पूरा शंघाई का जितना विज़िट हो सका हम वो विज़िट करेंगे। तैयार होके हम अब निकल चुके हैं। आज जुम्मे का दिन भी है। हम अपने दोस्त के रूम में आ चुके हैं। तो वालेकुम सलाम, हाउ आर यू? ओके लेट्स गो। तो हम लोग जा रहे हैं शंघाई की तरफ। तो अभी हम फास्ट ट्रेन लेंगे अपनी। पहले तो हम बस में बैठेंगे और चाइनीज़ दोस्तों से मिलना है, उनके साथ फिर हम जाएंगे। हमने जाना है ट्रेन स्टेशन से फिर हम लेंगे फास्ट ट्रेन की टिकट्स वगैरह ये सब कुछ। ये हमारी स्ट्रीट है यहाँ पे, मतलब कि काफ़ी रात को जिस तरह हमारा नारकली में रश होता है लाहौर में, इसी तरह यहाँ पर रात को बड़ा रश होता है। अभी सुनसान एरिया है, हाल रोड की तरह ही रश होता है यहाँ पे। साइडों पे छकड़े जो होते हैं उसके सब्जियों खाने पीने के जितनी भी होती चीज़ें यहाँ पे आपको मिलती हैं। और इसकी वीडियो भी कभी किसी एक दिन में बनाऊँगा। और अभी हम आ गए हैं अपने बस स्टॉप पे। तो अभी चाइनीज़ दोस्त हमारे अभी भी नहीं पहुँचे यार, वो भी लेट हो चुके हैं। लेकिन हम अपने टाइम के मुताबिक यहाँ पहुँच गए हैं। 7:30 बजे हमने यहाँ पे मीटिंग का प्लान रखा था। तो अभी यहाँ से फिर हम जाएंगे ट्रेन स्टेशन से हम लेंगे फ़ास्ट ट्रेन, क्योंकि वहाँ पर 2 स्टेशन हैं ट्रेन स्टेशन पे ही। तो एक फ़ास्ट ट्रेन का और एक लोकल जो ट्रेन होती है, लोकल तो नहीं होती लेकिन स्लो ट्रेन कह सकते हैं आप इसको। तो आज हम आपको फ़ास्ट ट्रेन का भी विज़िट करवाएंगे और शंघाई तक पहुँचने का सारा। तो अब हम आ चुके हैं अपने, लेकिन हमें लेट हो रहे हैं तो हम बस नहीं ले रहे हैं। तो ये हमारी हैं मंगचिए, कुआनचिए एंड चिंग। Good morning, everyone. yes. Welcome to our China. यस, वेलकम टू चाइना। और ये हमारे हैं जनाब को शफांग जी XF को शफांग। हेलो 不说吗？说。那是什么？你好。萨瓦迪卡。啊，这什么意思啊？मंगची मेरे साथ हैं, तो बाकी 3 दोस्तों ने ज़्यादा टैक्सी करवा ली थी और इन कुछ ही देर में हम पहुंच जाएंगे ट्रेन स्टेशन। हमारा यहाँ पे पासपोर्ट चेकिंग का ये मेरी टिकट चेक हो गई है। और तो जनाब अभी हमारी यहाँ फिर चेकिंग होगी और हम ये फास्ट ट्रेन के स्टेशन पे आ चुके हैं। तो ये हम चेकिंग के प्रोसेस में आ चुके हैं और यहाँ चेकिंग करवा रहे हैं। उसके बाद ये देखें, यहाँ पर मुख्तलिफ ट्रेन के वो लगे हुए हैं टाइम टेबल, और हर ट्रेन का अपना उसके बाद स्टेशन है। हमने यानी टर्मिनल कह लें आप, ऑलमोस्ट टर्मिनल्स बने हुए हैं हर ट्रेन का, क्योंकि यहाँ पे तकरीबन कोई 7 से 8 लाइनें हैं और हर लाइन पे एक डिफरेंट ट्रेन का नंबर होगा। और ये देखिए इनका सीटिंग, यहाँ पर भी सीटिंग प्लान्स ऑलमोस्ट हमारा अल्लामा इकबाल एयरपोर्ट से तो बड़ा ही है ये स्टेशन भी। तो ये ट्रेन स्टेशन है माशाल्लाह से, कितना प्यारा बना हुआ है। तो यहाँ पे हम अपना पासपोर्ट इसको देखें चेक करवाएंगे। ये मशीन है, ये पासपोर्ट है। तो हमने यहाँ पे अपना पासपोर्ट चेक करवा लिया। ठीक है और हम जा रहे हैं नीचे। यहाँ से जा सकते हैं, एलिवेटर के थ्रू भी जा सकते हैं और सीढ़ियों के थ्रू भी जा सकते हैं। ट्रेन स्टेशन में आपको दिखाता हूँ इनकी लाइनें। और ये देखिए यहाँ से आप, वहाँ से जो एंड से शुरू हो रही है उनकी तमाम लाइनें हैं इनकी, और फास्ट ट्रेन की है जो, और उनकी साथ में जो आम ट्रेनें हैं वो भी साथ में इनकी लगी होती हैं। तो हम इस ट्रेन में जाएंगे शंघाई। ये देखें आप, ट्रेन फास्ट ट्रेन है चाइना की और अंदर से मैं आपको सारा व्यू भी करवाऊँगा यहाँ से भी। और यहाँ से सारा इनका ट्रेन सिस्टम बहुत ही प्यारा है इनका, आप देख लें। और पाकिस्तान में भी देख सकते हैं आप, यहाँ भी देख लें आप। और अभी अंदर से इनकी सीटें मैं आपको दिखाऊंगा, वो भी एक, इसका भी एक अलग सा रहेगा, अलग लेवल है उसका भी। Hello everyone, this is my stupid brother. और ये कुछ हम फन मजाक के साथ जा रहे हैं, एक अच्छा मतलब के इम्प्रेशंस और एक अच्छा सा हम यहाँ पे एक इन्वायरमेंट क्रिएट कर रहे हैं।
再往里走走，抓紧抓紧往里走走啊！ ये अगेन मैं आपको दिखा रहा हूँ, क्योंकि लास्ट टाइम भी मैं जब ईवो गया था तो तब भी मैंने आपको दिखाई थी ट्रेन, और इस बार फिर हम दिखा रहे हैं आपको। इसकी सीट दिखा देता हूँ, और सीट का ही देख लें आप, इनके साथ मैंने ज़बरदस्त इन्होंने आगे ट्रे सिस्टम है इनका। और ये ज़रा बाहर का आप देख लें, लास्ट टाइम क्योंकि मैंने बाहर का नहीं दिखाया था, तो इस दफ़ा ये बाहर के कुछ इनके स्ट्रक्चर्स वगैरह जो इन्होंने बनाया हुआ है, बाहर की सीनरी देख लें आप। और गांव टाइप्स हैं इनके रास्ते में आते हैं, इसके अलावा और भी इनकी दूसरी ट्रेन्स के भी इनके ट्रैक बने हुए हैं, डिफरेंट तरह के ट्रैक्स हैं इनके पास। आप देखिए मतलब कि कितनी डेवलप इन्होंने अपना सिस्टम किया हुआ है, और फास्ट ट्रेन के ज़्यादा ट्रैक्स बनाए हुए हैं इन्होंने, और दूसरा उन्होंने लोकल ट्रेन के ज़्यादा ट्रैक्स हैं इनके यहाँ पे। और इनकी स्पीड स्टार्ट हुई थी, भी स्टार्ट से ही 84 स्पीड्स में दी थी, और हमारी तो 84 तो वैसे ही नहीं होती लोकल ट्रेन की, और ये तो फिर भी फास्ट ट्रेन है। यहाँ आम लोकल ट्रेन जिनकी होती है वो 120 तक स्पीड होती है। और अभी तक हम सब इन्हीं चीज़ों पर लगे हुए हैं, हमसे तो अभी तक अपनी लोकल ट्रेन का सिस्टम सही नहीं हुआ, और इन्होंने इतनी फास्ट ट्रेन बना ली हैं। और इनकी फास्ट ट्रेन तो नॉर्मल स्पीड 250 से ऊपर ही होती है, फास्ट ट्रेन की नॉर्मल स्पीड बता रहा हूँ, और मैक्सिमम स्पीड है इनकी 310 किलोमीटर पर आवर की स्पीड के साथ। और मैं तो हैरान हूँ कि अभी तक हमारे मुल्क में स्टिल हम तो नहीं कितने साल पीछे हैं, अभी बहुत साल पीछे हैं। इन्होंने इतनी ज़्यादा तरक्की कर ली है कि इन्होंने 1995 के बाद इन्होंने अपनी तरक्की आती, जो मेन रोड स्टार्ट हुआ था 1995 के बाद हुआ था। और अब ये देख इन्होंने पता नहीं कितनी इनके पास हज़ारों ट्रेनें इनके पास इस वक्त फास्ट ट्रेन की हैं, और हम पता नहीं कब तक अभी ठीक करेंगे। गलती काम देखें, और ये म्हणजे 什么鬼？这样子，对着镜头说：“大家好，今天是关姐和梦姐的早晨起床，给大家上一节化妆课。哦，好，第一步先 make up 吧，好的，在火车里啊，在我的高铁里，走高铁上。 It's stable, so we can make up. It's so stable that we can make up like this. 心脏打完。花了200多是吧？丢了200多。郭我国郭秀魂表情来了，差了几只羊长出来我们的美女化妆了吗？现在就是差了纯素颜。我的今天必须把问题搞清楚。学校来了，所以我们会的东西。好，你来，快来！那个23万，我也没说什么，这一次再要出现这么大。快来！Hello。对，好看。我靠！तो ये ट्रेन का आप देख सकते हैं, ट्रेन का अंदर से ये देखने से, ये अंदर से आप ट्रेन देख सकते हैं, और बहुत ही प्यारी ट्रेन है अंदर से भी। ये हम हांगचो पहुँचे हुए हैं, और ये देखिए हांगचो तोंगचान रेलवे स्टेशन है हांगचो का, और ये इनकी फास्ट ट्रेन और कुछ आ रही हैं, ये स्टेशन है इनका। ये देखिए इनका स्ट्रक्चर, हर चीज़ इन्होंने कितने अपग्रेडेड तरीके से बनाया हुआ है। ये CRH और ये ज़रा हम जूम कर लेते हैं इसको।
ये देख लें साथ में ना रास्ते में आपको ये सबवे है इनकी, ये मैं आपको सबवे दिखा रहा हूँ हांगचो की, और रास्ते में आपको कुछ व्यूज़ वगैरह दिखा रहा हूँ आपको, और डेवलप देख लें आप, इनका स्ट्रक्चर देख लें, और इन्होंने बहुत मुनज़्ज़म तरीके से इन्होंने हर जगह को, गांव आते हैं चाहे वो शहर हो या गांव हो, इन्होंने इनको बहुत ही अच्छे तरीके से इन्होंने मैनेज किया हुआ है। अपनी आबादी को भी, आबादी देखें इनकी बहुत ज़्यादा है, स्टिल मैनेज इन्होंने किया हुआ है। और ये एक रहता है ये ट्रेन स्टेशन है इनका एक और जिसका नाम है चाशिनान। हमारा सफ़र है 2 घंटे का, और ऑलमोस्ट हम कर चुके हैं इस टाइम तकरीबन 1 घंटा और 50 मिनट का। 10 से 15 मिनट में हम शंघाई होंगे, और फिर आपको शंघाई के आपको व्यूज़ दिखाएंगे, आप मनाज़िर शंघाई के, टॉलेट्स बिल्डिंग, स्काई स्क्रैपर्स, और भी इसके अलावा वर्ल्ड 3rd टॉलेस्ट बिल्डिंग भी दिखाएंगे जो शंघाई टावर के नाम से है। शंघाई पहुंच चुके हैं, और ये हमने इनका स्टेशन है, देख लें अभी अंडरग्राउंड है सारा ये, और यहाँ पर सबवे भी है, सबवे का पूरा जाल बिछा हुआ है, मतलब कि इन्होंने वो पूरा प्रॉपरली इन्होंने मेंटेन की हुई है। सबवे सिर्फ एक ही लाइन नहीं है, तकरीबन कोई शंघाई की 10 से 12 लाइनें हैं, और हर लाइन की एक अलग पटरी है। तो